साथ। और दोस्तों वीडियो को पूरी एंड तक देखना, जो भी हमने जैसा ही करा है इसमें पीसी में जो जो लगाया है वो आपको दिख जाएगा। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको दिखाने वाले हैं फुल बजट पीसी i3 12 जनरेशन का पीसी है। इसमें हम यूज़ कर रहे हैं, देखिए एंटी स्पोर्ट कैबिनेट। ये यहाँ से RGB स्टिक लगी हुई है यहाँ पर इसकी, और इसमें हम क्या क्या पार्ट्स लगाएंगे वो आपको दिखा देते हैं। दोस्तों इसके फ्रंट में RGB कलर लाइट लगी हुई है और साइड में टफन गिलास लगा हुआ है, ये देख लीजिए। और एक फैन इसका बैक साइड में है एंटी स्पोर्ट का, ये भी RGB है। और इसका फ्रंट पैनल देख लीजिए ऑन ऑफ का, ऊपर का ये ऑन ऑफ स्विच है, रीसेट स्विच है, 3.0 USB है एक, और एक 2.0 USB है। दो पोर्ट हैं इसके, एक ऑडियो एक माइक। क्या क्या पार्ट इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें आपको दिखा देते हैं। इसके अंदर हम लगाएंगे, दोस्तों हम इसमें लगाने जा रहे हैं MSI का Pro H610M DDR4 का मदरबोर्ड है, देख लीजिए। ये 12th जनरेशन सपोर्ट है। अनबॉक्स करके दिखा रहा हूँ मैं आपको इसे, ये देखिए बोर्ड की क्वालिटी। 610 है MSI का। दो इसमें रैम स्लॉट है, एक ग्राफिक का स्लॉट है PCI एक्सप्रेस, और एक PCI एक्सप्रेस मिनी है इसके अंदर। और इसके अंदर हार्ड ड्राइव के लिए 4 SATA पोर्ट दिए हैं। जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों, ये HDMI ये और टाइप ए के 2 पोर्ट हैं। ऊपर ये PS2 के कनेक्टर दिया गया है, एक जिसमें आप चाहे माउस कीबोर्ड दोनों को लगा सकते हैं। और ये 3.0 के फर्स्ट जनरेशन के हैं, और ये टाइप ए के दोनों पोर्ट हैं। 2.0 ऑडियो पैनल दिया गया है इसमें फ्रंट। इसके बाद हम आपको दिखा देते हैं इसमें हम कौन सी रैम इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे कर देते हैं साइड। तो दोस्तों इसमें हम कर रहे हैं इस्तेमाल ADATA XPG Gamix D30। ये 16 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज़ में है, PC4 XPG सिंगल स्टिक यूज़ करते हैं दोस्तों हम। ये 16 GB लगा रहे हैं। इसमें आपको दिखा देते हैं प्रोसेसर, ये इंटेल का i3 12th जनरेशन है प्रोसेसर। फुल गेमिंग इसमें हो सकती है आराम से आपकी, विदाउट किसी प्रॉब्लम के। और इसके बाद हम आपको दिखा देते हैं इसका फ़ैन। ये CPU फ़ैन इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों हम, एंटी स्पोर्ट आइस C612। ये CPU फ़ैन है RGB, ये इसमें हम लगाने जा रहे हैं। और ये मैं बताने वाला हूँ आपको, ये बच्चे का नाम है जुनैद अंसारी। ये ज़िला बक्सर के रहने वाले हैं, बिहार से हैं। बहुत ही कम एज है, 15 ईयर्स एज है इनकी। दोस्तों जेड गेमर अंसारी के नाम से इनका चैनल भी है, आप देख सकते हैं साइड में, ये मैंने मेंशन किया हुआ है। ये बिहार से हैं, इनके लिए पीसी बिल्ड होने जा रहा है, और इसकी कीमत हम आपको लास्ट में बता देंगे। और इसके अंदर एक 4 GB ग्राफिक कार्ड भी लगा है, बट वो थोड़ा ओल्ड है। ये इसमें ग्राफिक कार्ड लगाया है 4 GB का। ओके दोस्तों, पीसी बिल्ड करने के बाद दिखाते हैं आपको।
तो जैसे कि देख सकते हो भाई ने मदरबोर्ड पूरा कंप्लीट कर लिया है। हाँ तो दोस्तों मैं आपको बताना भूल गया था, इसमें एक 480 GB NVMe भी लगाई हुई। ठीक है, ठीक है। दोस्तों पीसी है फाइनली बिल्ड हो चुका है। RGB स्टिक बहुत ही खूबसूरत लग रही है इसकी, और ये इसके RGB फैन और देख लीजिए दोस्तों। ये हमने पीसी 22,999 रुपये में बिल्ड किया है। ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में नई वीडियो के साथ। और पीसी आपने पूरा बिल्ड देख लिया अभी तक, तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं आप। व्हाट्सअप नंबर जैसे स्क्रीन पर आ रहा होगा, आपको दिख रहा होगा, ये आप इस पर कॉल कर सकते हैं। मैं एक बार नंबर बताता हूँ 9910861671। आप इस पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। और जाते जाते एक चीज़ कहना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे टैप कर देना, और वीडियो को लाइक कर देना, और कमेंट में बताना कि ये बिल्ड आपको कैसे लगा। दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है ज़रूर बताया करो, क्योंकि ये भाई साहब नाराज़ हैं कि आप कमेंट नहीं करते। कमेंट भी नहीं करते, और चैनल को लाइक और वीडियो को लाइक भी नहीं करते, शेयर भी नहीं करते, और सब्सक्राइब भी नहीं करते ज़्यादातर लोग। तो इसलिए कर दे करो। गरीब हो तुम। और क्या। दोस्तों अगर आप वीडियो पर कमेंट करते रहेंगे तो हम आपके लिए नए नए लो बजट वाली वीडियो लाते रहेंगे, और जल्द ही आपके लिए गिफ्ट भी लाएंगे। बस आप हमारे जल्दी से 100 के सब्सक्राइबर करवाइए, आपके लिए गिफ्ट लाएंगे हम। बहुत ही ज़बरदस्त गिफ्ट है वो, हम आपको बता देंगे कैसे इसको जमा करना है। बस 100 के सब्सक्राइबर पूरे करवाइए आप हमारे। गिफ्ट में हम आपको क्या क्या देंगे वो जल्दी हम आपको इंस्टाग्राम पर बता देंगे, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। हम वहाँ पर आपको अपडेट कर देंगे कि गिफ्ट में क्या क्या प्रोडक्ट हम देंगे।